हे गाइस, यू ऑल आर वेलकम बैक टू द नॉलेज स्प्रेडर। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप साउंड इफेक्ट्स, टाइटल म्यूजिक या फिर बैकग्राउंड म्यूजिक को कैसे आप यूज़ कर सकते हैं अपनी वीडियो में, या फिर डाउनलोड कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं अपनी वीडियो में बिना किसी टाइप की कॉपीराइट इशू के। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। And also don't forget to subscribe our channel and tap the bell icon to get the instant notification of our latest video. सो गाइस, अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपको पता ही होगा यूट्यूब वीडियोस को और भी अच्छा बनाने के लिए साउंड इफेक्ट्स और बैकग्राउंड म्यूजिक का बहुत ही बड़ा रोल है। लेकिन गाइस, ये बहुत ही मुश्किल है कि इनको बिना किसी टाइप की कॉपीराइट इशू के डाउनलोड किया जाए और यूज़ किया जाए अपनी वीडियोस में। लेकिन गाइस, यहाँ पे आपको यूट्यूब का एक ऑफिशियल प्रोसेस मिल जाता है जहाँ से इन्हें आप विदाउट एनी टाइप ऑफ कॉपीराइट इशू डाउनलोड कर सकते हैं। तो यूट्यूब का एक लाइब्रेरी सेशन है जहाँ पे आप इन सारी चीज़ों को फ्री में यूज़ कर सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको इसके बारे में बताने वाला हूँ। सो गाइस, तो सबसे पहले तो आपको अपने ब्राउजर में जाना होगा। यहाँ पे आपको यूट्यूब की ऑफिशियल वेबसाइट में आनी है और उसके बाद आपको लॉगिन करना है अपनी ईमेल आईडी से। उसके बाद अपने चैनल में जाना है। चैनल में जाने के बाद ऊपर आपको वीडियो मैनेजर का एक ऑप्शन आएगा। वीडियो मैनेजर में जाने के बाद आपको लेफ्ट हैंड साइड बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो सबसे नीचे आपको एक क्रिएट का ऑप्शन मिलेगा। तो इस क्रिएट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं आपको एक और पेज खुल गया और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं, एक बैकग्राउंड म्यूजिक, दूसरा साउंड इफेक्ट्स का। तो बैकग्राउंड म्यूजिक के ऑप्शन में आपको बहुत अलग अलग टाइप के बैकग्राउंड म्यूजिक मिल जाते हैं जहाँ पे आपको ड्यूरेशन मिल रही है और यहाँ पे प्ले पॉज का भी बटन है। तो आप उन बैकग्राउंड म्यूजिक को सुन भी सकते हैं और ऑफिशियली यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। आपको एक डाउनलोड का बटन भी मिल जाता है राइट हैंड साइड। तो उसके बाद यहाँ पे आपको साउंड इफेक्ट का भी एक और टैब मिल जाता है। साउंड इफेक्ट के टैब में आपको बहुत ही डिफरेंट टाइप के साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आपको टन्स ऑफ साउंड इफेक्ट्स मिल जाते हैं। तो उसके लिए आपको ऊपर एक सर्च ऑप्शन भी मिल गया है। इन सर्च ऑप्शन से आपको जिस टाइप का भी साउंड इफेक्ट चाहिए वो आप सर्च कर सकते हैं। तो गाइस, अगर आपके पास कोई पीसी या फिर कंप्यूटर नहीं है तो आप इसे एंड्रॉइड डिवाइस से भी कर सकते हैं। सेम मेथड है। आपको ब्राउजर में जाना है, youtube.com में जाना है, अपने चैनल में जाना है, वीडियो मैनेजर के सेक्शन में क्रिएट ऑप्शन में जाना है और उसके बाद इन सारी चीजों का आप यूज कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, प्ले कर सकते हैं और बहुत सारी चीजों को यूज कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को ताकि आप ऐसी ही और वीडियोस देख पाएँ।